हेलो एवरीवन। आज आप लोगों के लिए मैं सर्दी से बचने का कुछ उपाय लेके आई हूँ जो अदरक और गुड़ से तैयार की जाती है। मुझे लगता है जो बिहार साइड के लोग हैं उनको तो पता ही होगा, मगर जो जिनको नहीं पता उनके लिए रेसिपी है, बहुत ही ईजी है। और इसको हम बना के मतलब कोई भी कंटेनर में आप कम से कम 15 दिन 20 दिन के लिए रख सकते हैं और बच्चों को भी बहुत पसंद आता है। ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत नहीं होती इसमें। अदरक चाहिए, गुड़ और घी, इसी तीन चीज़ों से ये बनाई जाती है। ये बच्चों को भी बहुत अच्छा लगता है। आप इसे बना के रखेंगे और रात के टाइम दूध से पहले 1 चम्मच दे दीजिए। मुझे लगता है ठंड भी कम लगती है, उससे खांसी जुकाम की भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। यहाँ मैंने आधा किलो अदरक लिया है, उसको छील के अच्छे से धो के इसे किचन टॉवल पर सुखा दिया है। यहाँ मैं इस चॉपर से इसको चॉप करने वाली हूँ। ये फ्लिपकार्ट से मंगाया था मैंने और बहुत ही इजी इसमें सारी चीज़ें चॉप हो जाती है। अब अदरक को तो सुखा लिया अच्छे से और इसको छोटा छोटा इसमें काट के डाल देंगे। मैंने यहाँ पर सारे अदरक को कट कर लिया है और इसे मैं अब ग्रेट करने वाली हूँ। ये अब ग्रेट हो चुका है। ये देखिए कितना अच्छे से ग्रेट हुआ है। लास्ट ट्रिप भी ग्रेट कर लिया है मैंने, बहुत ही अच्छे से हो गया है ये सारा ग्रेट। आधा किलो यहाँ अदरक लिया है और आधा ही किलो आप गुड़ का यूज़ करेंगे। यहाँ कढ़ाई भी मैंने गरम होने के लिए रख दी है और गरम हो गई है। इसमें करीब आप 4 चम्मच घी डाल लीजिए। यहाँ पर मैंने 4 चम्मच घी डाल दिया है और घी गरम हो जाने के बाद अदरक इसमें डाल देंगे। तो घी भी गरम हो गया है। अदरक को धीरे धीरे आप हाथ को बचाते हुए डाल दीजिए और इसको अच्छे से चला देंगे। फिर थोड़ी देर आपको ऐसे ही फ्राई करना है। अपने आप ही लगेगा जैसे ये एकदम सूख गया है, तब तक फ्राई करेंगे इसे। और ये चिपक भी जाए तो आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये अपने आप ही छूटने लगता है। थोड़ा सा मीडियम आंच करके इसको थोड़ा स्लो कर दीजिए और इसे अच्छे से फ्राई कर लीजिए। जब तक हम यहाँ पर गुड़ को अच्छे से तोड़ते हैं, छोटे पीसेस में कर लेना है गुड़ को। यहाँ गुड़ को मैंने अच्छे से छोटे छोटे पीसेस में तोड़ लिया है और यहाँ पर देखते हैं अदरक भी हमारा हो चुका है फ्राई अच्छे से। अदरक देख रहे हैं आप, ऐसे ही आपका थोड़ा सा सूख जाएगा, लगेगा कि इसमें जो भी पानी वगैरह था सब इसमें सूख गया है। इसके बाद हम क्या करते हैं, सारा ही ये गुड़ अदरक में डाल के थोड़ा तेज करके फ्लेम को और इसमें मिला देना है। जब तक कि सारे गुड़ अच्छे से मेल्ट नहीं हो जाते आप इसको चलाते रहिए और नीचे से चिपके ना, इसका भी थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। और फ्लेम अगर आपको लगता है बहुत ज़्यादा हाई है तो थोड़ा सा मीडियम कर लीजिए। सारे गुड़ अपने आप ही मेल्ट हो जाएंगे। सारा गुड़ यहाँ पर मेल्ट हो गया है और थोड़ा थोड़ा इसको आपको ऐसे ही हिलाते रहना है।
इसको 2-3 मिनट के लिए ऐसे ही आप मीडियम फ्लेम पर करके छोड़ दीजिए। थोड़ी देर में ही ये देखेंगे थोड़ा सा सूख जाएगा। 2 से 3 मिनट हो चुके हैं। देख सकते हैं आप कि ये साइड भी छोड़ने लगता है और इसका पहचानने का यही है कि साइड से ना गुड़ लगेगा आपको छोड़ रहा है ये ऐसे करके। तो आप फ्लेम को बंद कर दीजिए, यानी गैस बंद कर दीजिए। थोड़ा सा ठंडा होने के बाद इसे सर्व करेंगे और जब ये ठंडा हो जाता है तो ये अपने आप ही थिक हो जाता है। तो यहाँ पर मैंने एयर टाइट ये कंटेनर यूज़ कर रही हूँ, मैं लिया है मैंने, और इसमें मैं सारा ये ट्रांसफ़र कर दूँगी। और प्लास्टिक नहीं है ये, क्योंकि ये माइक्रोवेव सेफ़ प्लास्टिक है, तो कोई दिक्कत नहीं है। गरम गरम भी हम इसमें रख सकते हैं। जब ये ठंडा हो जाएगा तो इसको आप 15 दिन 20 दिन तक 1-1 चम्मच सुबह शाम लीजिए। फिर आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा लग रहा है। बिल्कुल ठंड नहीं लगने वाली है ये खाने के बाद। विंटर स्पेशल जिंजर जैगरी बनकर बिल्कुल तैयार है। आप लोग इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और न्यू है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को। बहुत सारे रेसिपी जानने के लिए और हमारे साथ ब्लॉग शेयर करने के लिए, ब्लॉग में आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल और कमेंट ज़रूर करिएगा। इसकी रेसिपी कैसी लगी आप लोगों को ज़रूर बताइएगा। और फिर मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में या नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।